सो व्हाट्स अप पीपल, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत ज़्यादा बढ़िया होंगे। सो गाइस, आप सभी को पहले मेरी तरफ से हैप्पी लोहड़ी। आज 13 जन है एंड आज ही मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो गाइस, आप लोग जितने भी सेलिब्रेट करते हो, आप सभी लोगों को हैप्पी लोहड़ी। एंड गाइस, उसके बाद आज की जो वीडियो, कई दिन बाद मैं कोई एक्सीडेंट कंटेंट लेके आ रहा हूँ और मैं जितनी भी एक्सीडेंट की वीडियोज़ बनाता हूँ, आप लोग बहुत हेट कमेंट्स लिखते हो, बट उसके पीछे एक रीज़न होता है गाइस कि मैं हर एक में सेफ्टी दर्शाने की कोशिश करता हूँ कि सेफ्टी क्या होती है, कैसे करी जाए। आज जो है फोर्ड इको स्पोर्ट रहने वाली है एंड मैं सही में बोलता हूँ कि सेफ्टी का ही तेल लेने, क्योंकि बहुत से लोग हैं जो फोर्ड इको स्पोर्ट को बहुत अच्छी गाड़ी मानते हैं। मैं बिल्कुल बोलता हूँ कि फोर्ड इको स्पोर्ट बहुत अच्छी गाड़ी है, बट ऐसी दुर्घटनाएं भी हो सकती हैं जिसमें ना आपके एयरबैग खुलते हैं, ना आपके एयरबैग काम करते हैं। तो आप सोच लीजिए कि आप अंदर कैसे बचेंगे। तो क्या ड्राइविंग को दोष देना ज़्यादा सही होगा या कार की बिल्ड क्वालिटी को? प्लीज़ लिख के बताएं, क्योंकि कई एक्सीडेंट्स होते हैं जो टाले जा सकते हैं। 160 की स्पीड की बजाय अगर आप 80 पे चलाएंगे तो एक्सीडेंट टाला जा सकता है। एनीवेज गाइस, आज की जो वीडियो फोर्ड इको स्पोर्ट पर रहने वाली, तो मेक श्योर ये वीडियो आप एंड तक देखें ताकि आपको पता लग जाए कि मेरा मेन कहने का मतलब क्या है। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट होने से पहले सब्सक्राइब बटन पे दबाना ना भूलें, और जैसे ही आप सब्सक्राइब बटन पे दबा देंगे उसके बाद आपके पास एक बेल आइकन आएगा और उसे भी दबा दें ताकि आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाए कि मैंने कब नई वीडियोस डाली हैं। होंगे बेसिकली एक सीसीटीवी फुटेज है और यहाँ पे आप एक फोर्ड इको स्पोर्ट को आते हुए देख रहे होंगे। जो गाड़ी है 3-4 बार जो है पलटती है और पूरी घूम जाती है। अब यहाँ पे स्लो मोशन में भी मैं आपको दिखाता हूँ क्या होता है कि ये जो है पूरी गाड़ी, ये डिवाइडर है, इससे टकराती है एंड गाइस उसके बाद 3-4 जो है बट वो खाने के बाद वापस आती है। तो गाइस, मेन मेरा मतलब कहने का ये है यहाँ पे कि ये जो गाड़ी थी इसमें तो जो लोग थे वो बच गए एंड इको स्पोर्ट की दाद देनी पड़ेगी। भाई एक्सीडेंट है, बहुत इको स्पोर्ट के एक्सीडेंट हुए हैं जहाँ पे ऐसा सीन हुआ है कि इको स्पोर्ट ट्रक से भी टकरा जाती है, किसी से टकरा जाती है एंड अंदर की जो चीज़ें होती हैं वो लोग सेफ होते हैं। बट यहाँ पे आज मैं जो अगेन आप लोगों के सामने एक वीडियो लेके आऊँगा, उसमें मेरा मेन आप लोगों से सवाल ये रहेगा कि क्या गाइस चलाने पे ज़्यादा डिपेंड करता है या फिर जिस तरीके से गाड़ी की बिल्ड क्वालिटी है, गाड़ी के एयर बैग्स हैं, गाड़ी की और चीज़ें हैं वो मैटर करती हैं। क्योंकि यहाँ पे अगर आपने इको स्पोर्ट को देखा होगा तो किस तरह जो है वो एक्टिवा उसके नीचे आ जाती है पूरी, एंड एक्टिवा पे कोई होता वो मर जाता, बट जो इको स्पोर्ट में बैठे होते हैं वो सेफली निकल जाते हैं बिकॉज एयर बैग्स हैं वो डिप्लॉय हो जाते हैं, निकल जाते हैं। तो गाइस, यहाँ पे बहुत ही सराहनीय था कि भाई इको स्पोर्ट ने इतना अच्छा परफॉर्म करा, उसमें कोई दिक्कत नहीं थी। बट अब जो गाइस मेरे सामने दूसरी वीडियो आ रही है, मैं आपको दूसरी वीडियो चला के दिखाऊंगा गाइस, तो उसमें आपको क्लियरली अंदाजा लग जाएगा कि मेरा कहने का क्या मतलब था। तो बेसिकली दूसरी वीडियो में आप यहाँ पे देख सकते हो कि एक इको स्पोर्ट्स है जो ट्रक से टकराई हुई है गाइस, एंड ट्रक से टकराने के बाद भी उसके एयर बैग्स हैं वो नहीं खुले हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग कहेंगे कि भाई बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो मैटर करते हैं कि एयर बैग खुलता जब है, जब सीट बेल्ट लगी हो या दूसरी सारी चीजें हैं जो आप सब लोग बोल सकते हैं। बट गाइस, मैं बता सकता हूँ कि ये सारी चीजें बहानी होती हैं। उसका मतलब ये भी हो सकता है कि यार काश अगर ये गाड़ी 30 से स्पीड पे ज्यादा ना होती तो ट्रक पे ना टकराती है, ऐसा कुछ मैं भी बोल सकता हूँ। बट गाइस, यहाँ पे मेन मेरा बोलने का मतलब है कि फोर्ड इको स्पोर्ट जैसी जो 6-6 एयर बैग के साथ गाड़ी आती है, उसका अगर एक भी एयर बैग ना खुले तो क्या मतलब है। तो गाइस, प्लीज मेरी आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट है ये कि आप लोग तो सावधानी से चलाएं एंड अगर आपको और भी कोई दिखता हो जो रैश ड्राइविंग करता हो, उसको भी बोलेंगे भाई प्लीज तेज ना चलाओ। बिकॉज यहाँ पे जो है कैजुअलिटीज की मुझे कोई जानकारी नहीं है कि इस जो घटना है इसमें कोई कैजुअलिटी हुई है या नहीं हुई है, या फिर इसमें किसी को जान मानी का नुकसान हुआ या नहीं हुआ। बट मेन चीज मेरा बोलने का मतलब ये था कि गाइस प्लीज आप लोग थोड़ी सावधानी से चलाएं, सतर्क रह के चलाएं। बिकॉज मैंने आपके सामने 2 इंसिडेंट शेयर करे, वापस मैं आपको दिखा देता हूँ। पहली वीडियो है जिसमें कि इको स्पोर्ट 3-4 बार जो है पूरी रोड पे रोल ओवर करती है। उसके बाद दूसरी फुटेज में आपने देखा होगा कि एक्टिवा के ऊपर जाके पड़ जाती है। एक्टिवा पे कोई बैठा होता तो उसका बचना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं था, बिकॉज 1500-1600 किलो की कोई गाड़ी अगर आपके ऊपर आके पड़ती है तो आप सोच सकते हैं कितना ज्यादा जो डैमेज है वो आपको भी हो सकता है। उसके बाद गैस जो दूसरी आपने इमेज देखी होगी उसमें देखा होगा कि ट्रक से जो गाड़ी है वो टकराई है। ट्रक से गाड़ी टकराने के बाद कैसी है वो आप खुद देख सकते हैं कि गाड़ी तो फ्रंट से डैमेज है। बट यहाँ पे जो बहुत निराशा करने वाली चीज थी वो ये थी कि भाई जो अपना गाड़ी का एयरबैग है वो नहीं खुला। तो यहाँ पे ये सारी छोटी मोटी चीजें हैं जो मेरे को बहुत ज्यादा मैटर करती हैं, क्योंकि मैं हमेशा से ये बोलते आया हूँ कि भाई ना ही बिल्ड क्वालिटी मैटर करती है, ना ही आपको 10 एयर बैग बचा सकते हैं, ना ही आपको सुपर बिल्ड क्वालिटी बचा सकती है। बस अगर आप रिस्पॉन्सिबल तरीके से चलाते हैं तो वो सारी चीजें बहुत ज्यादा आपकी लाइफ सेवर हो सकती हैं। एनीवेज गाइस, आज की वीडियो में इतना ही था। आप कमेंट सेक्शन लिख के बताएं कि आपको क्या उम्मीद थी इको स्पोर्ट से, कि इको स्पोर्ट के साथ ऐसा हो सकता है नहीं हो सकता। मेरा किसी ब्रांड को डिफेम करने का मतलब नहीं था, कुछ नहीं था, बस मेरे को दिखाना था कि भाई एयर बैग भी फेल हो जाते हैं अगर कभी कभी किस्मत खराब हो तो गाइस प्लीज सावधान और सतर्क होकर चलाएं। सो गाइस, जैसे कि आपने देखा होगा आज मैंने आपको 2 वीडियोस दिखाई जिसमें कि एक फोर्ड इको स्पोर्ट दूर से 4-5 रोल्स खाती आती हैं, उसके बाद भी कुछ नहीं होता है, अंदर वालों को एयर बैग डिप्लॉय हो जाते, खुल जाते हैं। यहाँ पे जो दूसरा एक्सीडेंट है उसमें आपने देखा होगा कि गाड़ी ट्रक के अंदर पूरी घुस भी जाती है, उसके बाद भी उसके एयर बैग्स नहीं खुलते हैं। एयर बैग्स ना खुलने का मतलब आपको पता होगा कि एयर बैग्स नहीं खुल रहे हैं, तो
किसी को भी बहुत ज़्यादा चोट वोट पहुंच सकती है। हालांकि इस चीज़ पे कोई अपडेट नहीं है कि वो इंजर्ड हुआ है नहीं हुआ है, बट स्टिल मैं बोलना चाहूँगा कि ऐसी ऐसी गलतियाँ हैं जो आप खुद टाल सकते हैं। ये खुद ही के इंड्यूस्ड एक्सीडेंट्स होते हैं, ना कि कोई जान करके भेड़ रहा है आप में। तो मैं इतनी चीज़ बोलना चाहूँगा बस कि थोड़ा सेफली चलाएं गाइस, एंड अच्छे से चलाएं, ताकि आप लोग भी सेफ रहें, आमने सामने वाला भी सेफ। एनीवेज गाइस, आज की न्यूज़ इतना ही। तो उम्मीद करते हो पसंद आई तो शेयर सबसे पहले करना मत भूलें। बाय बाय एंड थैंक्स।